जॉन डियर का गियर लीवर रिपेयरिंग करके दिखाएंगे हम आपको। प्लास की मदद से क्लैंप को बाहर निकाल लेंगे। रबड़ को हटाने के बाद इसमें इनर लॉक लगा होगा, उसको नोज प्लेयर से निकाल लेंगे। लीवर को बाहर निकाल लेंगे। इसका रोल पिन टूटा हुआ है, पुराना रोल पिन बाहर निकाल लेंगे किसी टूल की मदद से। उसका नया रोल पिन लगाकर फिर से इसको ट्रैक्टर में फिट करते हैं। फिट करने के बाद हम आपको दिखाएंगे कि ये अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं। देखिए अच्छे से काम कर रहा है। ये रोल पिन की वजह से ये गोल गोल घूम जाता था इसका लीवर, अब ठीक है।